ये लड़की एक दिन में 12,000 बार चीखती है। इसका नाम है कैटलिन और ये टेक्सास में रहने वाली है और ये हर एक मिनट में 20 बार चीखती है। सबको लगा कि ये एक नॉर्मल कोल्ड है, पर डॉक्टर्स ने बताया ये कोई इन्फेक्शन नहीं है, ये एक रेयर कंडीशन है जिसका नाम है साइकोजेनिक स्नीजिंग, जिसमें ब्रेन गलत सिग्नल भेजता है और बॉडी कंट्रोल लूज कर देती है। पर शॉकिंग बात यह है कि जब वो सोती है तो चीखना अपने आप बंद हो जाता है।